स्वागत है दोस्तों आपका अपने YouTube चैनल सूरत बॉय कृष्णा में। दोस्तों रेलवे से जुड़ी किसी प्रकार की अपडेट पाने के लिए आप सूरत बॉय कृष्णा चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो फ्रेंड आज का वीडियो सभी रेल यात्रियों के लिए काफी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो सभी रेल यात्री से मैं रिक्वेस्ट करूंगा वीडियो पूरा जरूर देखें। तो फाइनली फ्रेंड कुछ स्पेशल ट्रेन की लिस्ट आ गई है जिसकी बुकिंग के लिए आपको IRCTC की वेबसाइट और रेल बॉय एप्लीकेशन को विजिट करना है। कुछ ऐसी ट्रेनें हैं जिसकी लगातार अपडेट बढ़ाई जा रही है, जैसा मैंने आपको पहले बताया था। रेलवे स्टेशन में ट्रेनें दिखाती है जो लगातार उसमें क्राउड देखने को मिलता है, उसकी स्पीड बढ़ाई। हमारी पहली ट्रेन है 041 सुबेदारगंज सिकंदराबाद विशेष किराया स्पेशल है जो कि गुरुवार को रन करने वाली है। दूसरी ट्रेन है 03251 दानापुर बेंगलुरु विशेष किराया स्पेशल है जो कि रविवार और सोमवार को चलेगी। उसके बाद है 03252 बेंगलुरु से दानापुर के बीच में जाने वाली जो कि मंगलवार और बुधवार को रहेगी। उसके बाद 03248 बेंगलुरु से दानापुर जो कि शनिवार को रन करेगी। उसके बाद 03243 दानापुर से बेंगलुरु के बीच में जाने वाली जो कि गुरुवार को रन करेगी। उसके बाद 03260 बेंगलुरु से दानापुर के बीच में जाने वाली स्टेशन जो कि गुरुवार को रन करेगी। 03259 दानापुर बेंगलुरु विशेष किराया स्टेशन जो कि मंगलवार को रन करेगी। 03242 बेंगलुरु दानापुर विशेष AC स्टेशन जो कि रविवार को रन करेगी। साउथ की तरफ दोस्तों काफी स्पेशल ट्रेन निकाली गई है। 03241 दानापुर से बेंगलुरु के बीच AC स्टेशन जो कि शुक्रवार को। उसके बाद 081 हावड़ा से जलपाईगुड़ी जाने वाली पूजा स्टेशन से शुक्रवार को। 03202 हावड़ा स्टेशन पूजा स्टेशन जो कि गुरुवार को। 03028 जलपाईगुड़ी हावड़ा विशेष पूजा गुरुवार को। 03027 हावड़ा में जलपाईगुड़ी विशेष पूजा स्टेशन जो कि बुधवार को। 8316 न्यू जलपाईगुड़ी सियालदह सूचना AC पूजा स्टेशन जो कि रविवार को। 8315 न्यू जलपाईगुड़ी जो कि शनिवार को। 03304 न्यू जलपाईगुड़ी सियालदह जो कि शुक्रवार रविवार को। 03303 सियालदह न्यू जलपाईगुड़ी जो कि शनिवार को। उसके बाद है फिर 01432 गोरखपुर विशेष किराया जो कि शुक्रवार को। 01432 गोरखपुर विशेष किराया जो कि शनिवार को रन करने वाला। 01185 मुंबई NTT से बेंगलुरु के बीच में जाने वाली जो कि शुक्रवार को रन करेगी। उसके बाद 06279 मैसूर से बेंगलुरु के बीच में जाने वाली रविवार सोमवार मंगलवार शुक्रवार शनिवार को रन करेगी। उसके बाद दोस्तों 06598 मैसूर से बेंगलुरु छोटी छोटी रूटों की कुछ स्टेशन ट्रेनों का ऐलान किया गया है। उसके बाद 05304 बेंगलुरु नगर से गोरखपुर विशेष AC फेस्टिवल स्टेशन है जो कि सोमवार को। उसके बाद 03303 गोरखपुर बेंगलुरु नगर विशेष AC फेस्टिवल स्टेशन है जो कि शनिवार को।